अंतिम की वीडियो देखी, वो बेचारी रो रही है लड़की। उसने यहां तक बोला एक लड़का, ये नाम 65 kg का है लड़का, उसका उन्होंने बोला कि भाई अगर बिना ट्रायल भेजना तो पूरी टीम को भेज दीजिए, ऐसे हमारे साथी को क्यों किया आप लोगों ने? आपकी बात रखी है, पर आप भी जाके खुद मिलिए, आपके परिवार वाले हैं वो मिले जाके। मेरी ये वीडियो अगर एडो कमेटी की या इन खासकर इन 2 लोगों तक और जो कष्ट निवारण कुश्ती की जो कष्ट निवारण समिति उन तक पहुंचे, तो आप इस पे एक बार गौर जरूर करना कि मैं ठीक हूं या गलत हूं, और मैं आपको किसी को गलती पे लगूंगा तो आप पहलवानों एक बार आइए, में आप जरूर मिलिए, जो अध्यक्ष है पीटी उषा जी, उनसे सभी पहलवान, ये 2 वेट की बात नहीं है। आप सभी एक साथ रहोगे तो आगे भी आपको कुछ नुकसान नहीं होगा। अगर आप अभी अलग अलग हो गए तो आने वाला टाइम बहुत बुरा होगा। फिर अभी तो पता ही नहीं फेडरेशन किसकी बनेगी, कोई बोल रहा है इनकी बनेगी, कोई बोला उनकी बनेगी, तो जिसकी फेडरेशन बनेगी वो तो बिना ट्रायल ही जाएगा। फिर पहलवानों, आप हिम्मत मत हारिए, आप मेहनत कीजिए, अपनी लड़ाई लड़िए, आपको न्याय जरूर मिलेगा। मेरी जहां भी जरूरत पड़े, मैं वैसे भी आपके साथ हूं, जहां जो भी मेरे से कुछ चीजें हो रही है मैं आपके लिए लड़ रहा हूं। अब इसको हर जो भी मैं स्टेप उठाता हूं उसकी मैं बात तो सोशल मीडिया पे या ऐसे साझा नहीं कर सकता, पर मैं आपके साथ हूं, और भगवान ने चाहा तो आप लोग जरूर ट्रायल दोगे। और अगर यही फैसला एडो कमेटी यही फैसला रखती है तो फिर आपकी ट्रायल देना कोई महत्व नहीं है, फिर आप ट्रायल देना या मत देना वो आपकी मर्जी है। पर अगर सिलेक्शन कर चुके हर बोले कि नहीं यही रहेगा, तो फिर ये दोनों और पहलवान भी, मैं तो कहूंगा कि और पहलवान भी इस पर विचार करें, पर फिर आप ट्रायल दो या ना दो कोई ज्यादा मायने नहीं रखता, क्योंकि जिसका सिलेक्शन हो चुका है फिर वही जाएगा। आपकी तो ट्रायल देख बस भ्रमित करने के लिए है। और जितने भी कुश्ती के प्रेमी हैं जो पहलवानों के साथ पहले भी थे और कुश्ती के भलाई के लिए लगे हुए थे, तो उनकी जरूरत आज है कुश्ती को, आप लोगों की जरूरत आज कुश्ती को। जितने भी कुश्ती प्रेमी हैं, पहलवान हैं, पहलवानों के परिवार वाले हैं, तो आप आइए और इन पहलवानों का साथ दीजिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।